हवाई जहाज की खिड़कियां गोल क्यों होती है? दोस्तों, गोल आकार में बनी खिड़की हवा के दबाव को आसानी से झेल लेती है, क्योंकि खिड़की का गोल या घुमावदार आकार हवा के दबाव को सभी तरफ समान रूप से वितरित करता है। इसके अलावा जब विमान आकाश में होता है तो समय के साथ विमान के अंदर और बाहर हवा का दबाव बदल जाता है। इसलिए हवाई जहाजों में गोल खिड़कियां लगाई जाती है।